तो चलिए गाइस, हम देखते हैं रिंगटोन कैसे चेंज करते। तो सबसे पहले हम सेटिंग में जाएंगे और फिर उसके बाद इधर आपको साउंड और वाइब्रेशन का फीचर दिखेगा। फिर उसको हम क्लिक करके हम देखेंगे। तो हमें इनकमिंग कॉल रिंगटोन चाहिए, तो हम इसे देखिए बहुत सारे वैराइटीज़ के रिंगटोन और कस्टम रिंगटोन में जाकर अब पहले म्यूज़िक को इसमें इनकम करने का, फिर इसको वो आप अपने मनपसंद के रिंगटोन रख सकते हैं। तो अभी तो मैंने यही सिलेक्ट की है, तो ये मेरी हो गई है। इस तरह से आप अपने रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। ओके, आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। हैव अ नाइस डे, बाय बाय।